अथू पेड़ के पीछे जाके छुप जाओ, छुप जाओ नीचे नीचे नीचे। तुमको कोई नहीं दिखता, उसका मतलब ये नहीं कितना। ओके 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 छुप जाओ। अरे नीचे दिख रहे हो अथू, थोड़ा नीचे झुको। संगीता आंटी अथर छुप गया है। गुड मॉर्निंग गाइज, आज है 19th of September सैटरडे एंड वेलकम बैक टू अनदर वीकेंड व्लॉग। आज हमारा व्लॉग शुरू हुआ है काफ़ी लेट, यानी अभी 12 बज चुके हैं ऑलरेडी, शायद 12:30 भी हो रहे हो पता नहीं, लेकिन क्योंकि हम लोग लेट उठे आज, और जब से मैंने अपने पिछले एक व्लॉग में बताया था कि मैं सुबह काफ़ी जल्दी उठने लगी हूँ, तब से मेरा स्लीप साइकिल पूरी तरह से फिर से ख़राब हो चुका है, जिंक्स हो चुका है। और कल निशित का बर्थडे भी था, तो हम लोग वैसे भी काफ़ी लेट सोए थे, तो सब कुछ ही लेट लेट हुआ है आज। और कल हम लोग बाहर भी गए थे फॉर डिनर आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम, यानी हमको लगा कि अथर के लिए ये चेंज थोड़ा सा रिक्वायर्ड है। हालांकि अथर को बहुत मज़ा आया, लेकिन वी रियलाइज कि इट वॉजंट वर्थ इट, क्योंकि हम लोग तो पूरे टाइम स्ट्रेस्ड आउट थे कि ये कुछ छू तो नहीं रहा है, कोई आजू बाजू आ तो नहीं रहा है, कॉन्स्टेंटली हर 2 मिनट पे हैंड सैनिटाइज कर रहे हैं। तो यू नो वो जो एक पूरा रीज़न होता है बाहर जाने का, द एम्बियंस फॉर द एक्सपीरियंस, वो पूरा ही यू नो एग्जिस्ट नहीं करता एट दिस टाइम। तो इट्स बेटर कि घर पे ही रहो। एनीवेज लेट मी शो यू कि हमने निशित को गिफ्ट में क्या दिया। 1 सेकेंड। तो अगर याद है आपको, तो मैंने मेंशन किया था कि गिफ्ट्स चूज़ करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है हस्बैंड के लिए, तो मैंने ये यू नो गिफ्ट बॉक्स बनवाया था फ्रॉम वन ऑफ माई फ्रेंड्स, जिसका एक इंस्टाग्राम स्टोर है। तो इसके अंदर हमने निशित के काम की कुछ कुछ चीज़ें डाली है। सो सबसे पहले तो दिस इज़ द बर्थडे विश, एंड ये हमारी, मेरी और निशित की ग्रीस की फ़ोटो है अथर के होने से पहले। आई थिंक दैट वाज आवर लास्ट ट्रिप, वन ऑफ आवर लास्ट ट्रिप्स बिफोर अथर। फिर सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट जो गिफ्ट है वो है ये एयरपॉड्स, क्योंकि निशित ऑलमोस्ट दिन में 8 से 9 घंटे कॉल्स पे रहता है, और वो कॉन्स्टेंटली वो तार वाले ईयर प्लग्स लगाता है, और अथर हमेशा उसको खींचता रहता है, तो हर 15 दिन पे उसके वो डैमेज हो जाते हैं। सो आई थॉट ये यू नो वायरलेस एयरपोर्ट्स इज समथिंग विच ही डेफिनेटली नीड्स, एंड ही वॉज वेरी हैप्पी। इनफैक्ट मुझे पता नहीं था, लेकिन वो बोला कि ही वॉज ऑल्सो लुकिंग, लेकिन उसका हिम्मत नहीं चल रहा था इतना पैसा खर्च करने का। सो या दैट्स द फर्स्ट थिंग। उसके अलावा दिस आर आइस रॉक्स, विस्की रॉक्स, उसके साथ का ये, फिर दिस इज़ आफ्टर शेव बाम, उसके अलावा दिस इज़ अ सेंटेड कैंडल, दिस इज़ अ चॉकलेट, बिकॉज चॉकलेट तो बनती है। फिर ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, दिस इज़ अ कूलिंग आई मास्क। तो इसमें ऐसा जेल आता है जिसको आप फ्रीज़र में रख दो, इट बिकम्स कोल्ड एंड देन यू इंसर्ट इट इनसाइड, और फिर आप अपनी आँखों पे लगा सकते हो। इट विल गिव अ वेरी कूलिंग इफेक्ट। तो अगेन लाइक आई सेड, निशित 8-10 घंटे, कभी कभी तो रात भर लैपटॉप पे काम कर रहा होता है, तो आई थिंक इट विल हेल्प हिम। एंड देन दिस इज़ कैरेमल कॉफ़ी, जो आई थिंक मैं यूज़ करूँगी। इनफैक्ट इसमें से सारी चीज़ें जो मैं भी यूज़ कर सकती हूँ। इसके अलावा एक फ्रिज मैग्नेट भी था, मेरी, निशित और अथर की फ़ोटो वाला, वो ऑलरेडी फ्रिज पे लग चुका है। ये सब मैंने वापस रखा दिया था कि कल मैं दिखाऊँगी अपने व्लॉग में, उसके बाद यू कैन स्टार्ट यूजिंग। सो या दिस वॉज द गिफ्ट। इनफैक्ट जब मैंने लास्ट टाइम ब्लॉग पे मेंशन किया था कि आई डोंट नो व्हाट टू गिफ्ट हिम, तब ये मोर और लेस फाइनलाइज हो चुका था, लेकिन आई कुड नॉट से दैट इन द व्लॉग, क्योंकि निशित वैसे तो मेरे व्लॉग देखता नहीं है, लेकिन अगर कभी देख लिए, एंड दैट व्लॉग ही एक्चुअली वॉच्ड, तो उसको पता चल जाता। सो छोटा ही सही, बट आई वॉन्टेड टू कीप इट अ सरप्राइज। अभी तक तेरा हाइड एंड सीक ही चल रहा है। काम कर, चले जाओ बस, कम जल्दी। हाँ, व्हाट्स अप? I'm in the tree house. Tree house? Mama. हाँ. Ring the bell. Okay. Ding dong. Dappa. Come in, Mama. But your treehouse does not have a fan. It must be so hot inside. 'Cause you're the best thing, the best thing.
Where did all your hair go? Papa did a hair. विंटर शुरू होने से पहले आई थिंक अथर्व का लास्ट टाइम वो टब वाला बात हो रहा है आज, और मैं तब तक अपने दोपहर के वीडियो की प्रिपरेशंस कर लेती हूँ। आज मैं स्कूल एडमिशन प्रोसेस पे बात करने वाली हूँ, सो आई विल जस्ट प्रिपेयर फॉर दैट, ताकि अथर्व जब सो जाए तो आई कैन फिल्म दैट वीडियो। Are you having fun? Mama, Papa just turning in the water. ओके, सब अथर्व गया है सोने और मैं शुरू करने वाली हूँ अपने स्कूल एडमिशन सीरीज़ के वीडियोस की फिल्मिंग। लेकिन बिफोर आई स्टार्ट दैट आई वांटेड टू टेक आउट अ मोमेंट हियर एंड थैंक यू गाइज, क्योंकि पिछले हफ्ते हम लोगों ने 10,000 सब्सक्राइबर्स रीच किए हैं और मैंने बहुत सोचा इस बारे में कि क्या मैं एक सेपरेट वीडियो करूँ 10,000 सब्सक्राइबर्स स्पेशल या ऐसा कुछ। पर फिर मैंने सोचा कि 10,000 सब्सक्राइबर्स क्या होते हैं, स्पेशली आजकल का जो यूट्यूब यूनिवर्स होता है उस हिसाब से तो इट्स हार्डली एनीथिंग। बट एट द सेम टाइम मैंने पिछले अपने 1 साल की जर्नी में यूट्यूब पे एक चीज़ रियलाइज़ की कि कोई भी यूट्यूबर अगर ग्रो करता है यूट्यूब पे या कंटिन्यू कर पाता है, सस्टेन कर पाता है, तो दैट इज़ बिकॉज ऑफ द काइंडनेस ऑफ पीपल। स्पेशली शुरुआत के टाइम में जब आपके व्यूज़ भी नहीं होते, आपके सब्सक्राइबर्स भी नहीं होते, तो व्हाट इज़ द मोटिवेशन फॉर एनीवन टू कीप ऑन डूइंग वीडियोज़, रेगुलरली कंटेंट अपलोड करने का सिर्फ एक ही मोटिवेशन होता है, वो होता है लव एंड एंगेजमेंट फ्रॉम द व्यूअर्स। यानी लोग आके आपके वीडियोज़ देखते हैं क्योंकि शायद उनको आपका कंटेंट अच्छा लगता है, शायद उस वजह से वो बार बार भी आते हैं। लेकिन लोग अगर आपके वीडियो को लाइक कर रहे हैं, उस पर एंगेज कर रहे हैं, उस पर कमेंट कर रहे हैं, तो दे आर टेकिंग आउट दैट एक्स्ट्रा 2 minutes ऑफ देयर लाइफ टू डू दैट। दे डोंट नीड टू, राइट? किसी को भी ज़रूरत नहीं होती कोई वीडियो पे जाके लाइक करने की या कमेंट करने की, बट दे डू इट बिकॉज दे आर काइंड एंड दैट इज़ द थिंग विच कीप्स अस गोइंग। यानी मुझे आज मोटिवेशन मिलता है हर हफ्ते 2 या 3 वीडियोज़ अपलोड करने का, तो दैट इज़ ओनली बिकॉज आई नो सो मैनी ऑफ यू पर्सनली नाउ। कितने सारे लोग हैं जो रेगुलरली मेरे वीडियो पे आके कमेंट करते हैं, एंगेज करते हैं, कितने सारे जिनके साथ मैं अलग से भी कम्युनिकेट करती हूँ ऑन माई इंस्टाग्राम DMs। यानी मैं नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन देयर आर सो मैनी ऑफ यू एंड यू ऑलरेडी नो दैट। तो इसको ज़्यादा लंबा ना बनाते हुए ऑल आई वॉन्ट टू से इज थैंक यू सो मच फॉर बीइंग सो काइंड, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग सो सपोर्टिव। मैंने जितनी भी नई चीज़ें ट्राई की है मेरे चैनल पे, चाहे वो व्लॉग शुरू करना हो या मेरा लर्निंग सीरीज हो या मेरा फर्स्ट लर्निंग पैक हो, वो सारी चीज़ें सजेशंस आई थी आप लोगों के एंड से एंड दैट्स व्हेन आई एंडेड अप डूइंग इट। सो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग अ कम्युनिटी रादर देन जस्ट माई व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स। एंड या दिस इज जस्ट द बिगनिंग एंड होपफुली वी विल डू सो मच बेटर, और 1 साल बाद आई हैव सो मच मोर टू से टू यू गाइज। थैंक यू सो मच। जल गया? कैसे हुआ? अच्छा पापड़, पक्का पापड़। फटाफट बोलना पड़ता है। कैन यू से इट फटाफट? कच्चा पापड़ पक्का पापड़, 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 कच्चा पापड़ पक्का पापड़। कैन यू से इट? कच्चा पापड़, पक्का पापड़, कच्चा पापड़, पक्का पापड़। अब क्या प्लान है अथू? What are you planning to do after you finish your papad? Play. Play with whom? Mama, I will play. What will you play, Laddu Pai? I thought you want to go out and play with your friends. I think I should go out with playing with my papa. Oh, you and Papa alone will play, or do you have some friends also? There is Surya sometime. अच्छा, तुमको गप्पे लड़ाने? Okay, give us a topic. What should we talk about? Sleeping. Sleeping. Okay. Tell us something about sleeping. We snore. We snore. How do we snore? Acha, who snores?
Papa snores. And Attu? I snore. Who snores the loudest? I. Oh. ये बोल रहा है वीडियो पे कि पापा स्नोर्स। पापा की बदनामी कर रहा है तू। Bye bye. Peter, you come back. Bye. Yeah, got to play with my bat and ball. Okay. Let's play me. Papa, don't need a हो गए कॉन्फ़िगर। आ रहा है आवाज़। कैसा है? काफ़ी अच्छा। ऐसा मूड लगा के कैसे रखना है इस क्वेश्चन। गिर मत यार, मुझे लग रहा है नहीं गिरने चाहिए मेरे ख्याल से तो। एक काम करो, आज एक ही ले जाओ, गिर भी गया तो एटलीस्ट वी विल हैव अनदर वन। चला तू। नहीं पहन जा रहा। Let's go. Let's go, Papa. Where is my mat? Bag. Please leave the bat and ball, please. We should shock my friends. तो ये व्लॉग मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। आई होप यू एंजॉय दिस लिटिल डे इन आवर लाइफ। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, प्लीज़ शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वन। बाय बाय।